प्रधानमंत्री तक पहुंचाना चाहते हैं। हमारे घर नहीं उजाड़े ये लोग। हमारी जैसे सीन है, हमारे कॉलेज और हमारे स्कूल हम कैसे पढ़ेंगे? भाई बहन है, हम उनको कहाँ लेके जाएंगे? 2 मिनट के लिए आप सोच के देखें, इन बच्चों की जगह आपके खुद के बच्चे होते, इन माँ बहनों की जगह आपकी खुद की माँ बहनें होती, तो क्या आपके दिल पे क्या गुजरते? क्या आप यही बोलते कि जो भी हो रहा अच्छा हो रहा है? एक बार सोचे, जानवर भी आपसे अच्छा होगा। आप इंसान बने, इंसान के बच्चे हैं, शैतान ना बने। प्लीज़ इन बच्चों के लिए आवाज़ उठाए।